हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने लावा युवा 3 प्रो एंड्रॉइड मोबाइल फोन में आप अपने मोबाइल फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए आप वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी आपके फोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। सबसे पहले आपको अपने फोन को रीस्टार्ट करना है। इसके लिए फोन के साइड वाले पावर बटन को आपको उंगली से दबा के रखना है। आपका ये पेज आएगा, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होता है, आपका फोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ होकर ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाता है। रीस्टार्ट करने से ये होता है, हमारे फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो प्रॉब्लम जो सॉल्व हो जाती है फोन को रीस्टार्ट करने से। अब दोस्तों, अगला प्रोसेस करना क्या है कि आपको अपने मोबाइल फोन का ना स्टेटस बार ये ओपन करना है, ये वाला। ठीक है, अगर आपका मोबाइल फोन साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है तो मोबाइल फोन को साइलेंट मोड से हटा के रखना है। और अगर आपका मोबाइल फोन का ब्लूटूथ अगर किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा तो इससे आपके फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती है, तो आपको अपने ब्लूटूथ को बंद रखना है। और अगर आपके मोबाइल फोन का एयरप्लेन मोड अगर चालू है तो इसे भी आपको बंद रखना है। ये जो मैंने आपको 3 सेटिंग बताई है ना, तीनों में से कोई भी सेटिंग अगर चालू रहती है ना तो इससे आपके फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती है। इन तीनों सेटिंग को आपको बंद रखना है। ये इन सेटिंग को आपको है ना तब चालू करना है जब आप इनका यूज करेंगे, बाकी समय इन्हें बंद करके रखना है। ठीक है, अब दोस्तों अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है हमारे फोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर कभी फोन में अपडेट आ जाता है तो हमें कभी बार पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर अगर अपडेट नहीं रहता है ना तो इससे हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम के अंदर कुछ कमियां आने लगती है। तो फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं आपको चेक कैसे करना है। सबसे पहले फोन का इंटरनेट आपको चालू करना है। इसके बाद फोन का है ना सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज में आपको नीचे की साइड आना है, यहाँ पर आपको सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड सिस्टम अपडेट पे टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है, उसे टैप करके अपने फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब दोस्तों, अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन का जो स्पीकर होता है उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है कि मोबाइल फोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो ध्यान रखिएगा, मोबाइल फोन के स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है। ज्यादा ताकत, दबाव या प्रेशर नहीं लगाना है, नहीं तो स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स हैं वो डैमेज हो सकते हैं और मोबाइल फोन का स्पीकर बिल्कुल ही खराब हो सकता है। तो इसलिए आपको ध्यान रखना है, हल्के हाथों से साफ करना है। ठीक है, अब दोस्तों अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते, तब आपको फोन को रीसेट करना है। अदरवाइज फोन को रीसेट नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए आपको फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको नीचे की साइड सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको सबसे नीचे डिलीट ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे आपको टैप करना है। इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। तो ये 2 काम आपको पहले करना है, उसके बाद आपको फोन को रीसेट करना है। ठीक है, तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज करेंगे तो इससे आपके फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है। देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना, अपने मोबाइल फोन के सर्विस सेंटर चले जाना है, अपना फोन वहां पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं, देखिए हो सकता है आपके फोन के हार्डवेयर में कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपके फोन में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं ना वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। ठीक है ना।